भी बोलते हैं। ये पत्थर उठा रहा है, जितना भी पत्थर है उठा रहा है धीरे करके। और डंपर 3-4 किलोमीटर दूरी पर डंप करेगा। और ये ज़मीन के नीचे कोयला है, असली कोयला इसको अब उठाया जाएगा। वाशनी में कोयला भिगा करके उसके बाद उसको जम से भेजा जाएगा। तो लोहा बनाने का काम होता है और तरह की काम होता है जो देश की सेवा में लगता है। और देख रहे हैं कितना बड़ा काम है, पत्थर ही पत्थर के बल देखना हो रहा है। उसको हम लोग शॉर्ट भाषा में वो भी बोलते हैं ओवर बटन, जो पहले ऊपरी सतह पर ये है। ये सब विदेशी मशीन है जो निकालने के काम में करने जा रहा है। ये मशीन स्विंग हो रहा है सावल। जो स्विंग कर रहा है सफ़ेद रंग का जो मशीन है, उसको ये कंपनी का नाम लीवर है और इसका दूसरा नाम सावल भी बोलते हैं, एक्सवेटर भी बोलते हैं। जो बत्ती जलने लग रहा है वो मशीन जब आगे पीछे होने लगता है, मार्चिंग करने लगता है, उस समय लाइटिंग जलना शुरू हो जाता है। ये मशीन कोयला उठा के डंपर में लोड कर रहा है। हाई डंपर 3-4 किलोमीटर दूरी पर जाके डंप करेगा और फिर वहाँ से हॉपर पर जाएगा, हॉपर से वाशनी चला जाएगा और वाशनी से फिर कोयला वाश करके फिर से ये कोयला निकालने का विधि है। और देख रहे हैं ये माइंस कितना गड्ढा में है। यहाँ से पत्थर काटते फिर कोयला मिलता है, फिर कोयला के बाद फिर पत्थर, फिर कोयला के बाद फिर पत्थर करते। एक पेलोडर है जो बार बार कोयला उठा रहा है। एक डंपर है वो कोयला लेकर अभी कम से कम 50-60 टन कोयला इसमें लोड होगा और यह अभी कुछ दूर पर लेकर डंप करेगा। इस
इसको हॉपर बोलते हैं। और हॉपर से इसका क्रशिंग करके मजदूर करके फिर वास्त्री भेजेगा और वास्त्री में होल वाश करके सीधा जमशेदपुर भेज दिया जाएगा। ये आ गया है अब ये दूसरा डंपर आ रहा है लोड लेने के। ये डंपर कोयला अनलोड कर रहा है कहीं से ला के खेत से ला के अनलोड कर रहा है। अब यहाँ से पेलोडर जो उठा के बार बार डंपर में लोड कर रहा है। तो अभी हॉपर नाम का जगह है। इसको ऑपरेटर बोलते हैं। बड़ा जो चट्टान है उसको साथ में तोड़ रखा है ताकि वो जो ये राव ब्रेकर है ये बड़ा चट्टान को तोड़ रहा है, छोटा छोटा पीस कर रहा है, ये स्विंग कर रहा है ताकि समझ रहा है सोच रहा है कि तो देखिए सब ये मशीन ख़राब है जो कि आदमी लोग देख रहे हैं छोटा छोटा दिख रहा है। और ये मोबाइल फैन इसको कहते हैं। इसमें अंदर में बहुत मशीन होता है जो काम वेल्डिंग मशीन और जनरेटर रहता है सब होता है।